शेरू और मीठी की दोस्ती। शेरू और मीठी की दोस्ती। एक बड़े से गांव में एक बहुत ही खुश और हमेशा उछलता कूदता रहने वाला कुत्ता रहता था जिसका नाम शेरू था। शेरू हमेशा अपने चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान रखता था। उसी गांव के बाहर एक घने जामुन के पेड़ पर एक नटखट बंदरिया रहती थी जिसका नाम था मीठी। मीठी का काम था उछलना, कूदना और सबको थोड़ा बहुत परेशान करना। शेरू के पास उसकी सबसे प्यारी चीज थी, एक बड़ी मजेदार हड्डी। वह उसे जमीन में दबाता, फिर उसे खोद कर निकालता और घंटों चबाता रहता। एक धूप वाली दोपहर जब शेरू मैदान में गहरी नींद में सो रहा था, मीठी को एक शरारत सूझी। मीठी चुपके से पेड़ से नीचे आई। उसने शेरू के पास पड़ी सफेद हड्डी उठाई और तेजी से छलांग लगाकर वापस जामुन के पेड़ पर चढ़ गई। शेरू चौंक कर उठा और अपनी हड्डी को गायब पाकर बहुत हैरान हुआ। भौंक भौंक, मेरी हड्डी कहाँ गई? वह पेड़ के नीचे खड़ा होकर जोर जोर से भौंकने लगा। मीठी ने ऊपर से हड्डी को हिलाया और शरारत में अपनी जीभ बाहर निकाली। शेरू ने गुस्से में भौंकना बंद कर दिया। वह इतना उदास हो गया कि जमीन पर लेट गया और अपनी नाक से जमीन को सूंघने लगा। उसकी पूंछ जो हमेशा हिलती रहती थी अब एकदम शांत थी। मीठी ने देखा कि शेरू सचमुच दुखी हो गया है। शेरू का दुख देखकर मीठी का मन पिघल गया। उसने अपनी शरारत छोड़ दी। मीठी जानती थी कि शेरू को यह हड्डी कितनी प्यारी है। मीठी ने धीरे से नीचे देखा और फिर हड्डी को निशाना लगाकर शेरू के पास गिरा दिया। हड्डी को देखकर शेरू की आंखें चमक उठीं। उसकी पूंछ तुरंत खुशी से जोर जोर से हिलने लगी। उसने हड्डी उठाई और मीठी को धन्यवाद देने के लिए ऊपर देखा। शेरू के चेहरे पर मुस्कान देखकर मीठी भी बहुत खुश हो गई। वह समझ गई कि दोस्त बनाना शरारत करने से ज्यादा मजेदार है। अब वे रोज एक नया खेल खेलते थे। मीठी जामुन तोड़ती और नीचे फेंकती और शेरू लपककर उन्हें पकड़ता। इस तरह एक छोटी सी शरारत भरी चोरी ने शेरू और मीठी के बीच एक प्यारी दोस्ती की शुरुआत कर दी, जो जामुन के पेड़ के नीचे हर रोज बढ़ती गई।